गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल जिसका नाम है देसी। और मैं समीर और अभिषेक जा रहे हैं पिकनिक स्पॉट पे। समीर तो लड़का था, ये लड़की कब से बन गई? मैंने कहा मैं समीर और अभिषेक जा रहे हैं हमारी छोटी सी ट्रिप पे। ये मैं हूँ। और ट्रिप पे जा रहे हैं हम लोग वैसे? पता नहीं। दैट्स अ सरप्राइज। ठीक है, वो आपको एंड में पता चलेगा या जैसे भी एडिटिंग होगी उस हिसाब से पता चलेगा कि कब कहाँ पे कौन सी चीज़ पोल खोल रही है। So guys, we are going for a trip today. गाड़ी पार्क करें पहले, ऐसे नहीं आएगा मजा। हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपका दोस्त और इस मैं कुछ बोल रहा हूँ, कर लो शुरुआत ब्लॉग की। सो हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट समीर, ऑल्सो नोन एज देसी। सो आज हम लोग जा रहे हैं एक अच्छी सी बहुत अच्छी ट्रिप पे जो हमने प्लान की है हमारी प्यारी सी ब्यूटीफुल फ्रेंड माविया के साथ और अपना मैनेजर इधर को अभिषेक। तो बाकी हम एंजॉय करेंगे, आपको दिखाएंगे, देखना और बताना, एंजॉय करना हमारे साथ। There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. What's she doing? तुम लोग के चक्कर में गिराएगी। हाँ, जैसे कि अम्मी ने कराया हो। तो खटपट कौन कर रहा था यहाँ पे? खटपट कूद कौन रहा था? मेरी बढ़ रही है बहुत। किधर जाना है? देखना कितनी अच्छी कर ली है। हाँ, गो बचा भाई। राइट लेना, राइट ले रही हूँ, चुप रह। बहुत बढ़ रही है अब पता चलो मुझे कैसे लगता है जब तुम कार चलाते हैं। आराम से। मुझे ऐसे फील होता है। ऐसे फील होता है, राइट। गो चल इधर को ले ले, इधर को भी ले, तू चला बस, तेरे से मैं क्या ही बोलूँ। भाई बहुत सोच से प्लीज यार। बहुत स्लो चला मैं 5-10 से ऊपर ही 12 हो गए। 12 चलेगा? तभी मैं सीधा चला रही हूँ। हाँ, मेरे को पता है कि सीधे चला रहे हो आप। तू टेढ़ा बैठा हुआ है। अब अकेले